आज हम करने वाले हैं सुपर फास्ट कार का अनबॉक्सिंग। तो फटाफट से इसे करते ही ये रिमोट कंट्रोल कार, तो फटाफट से इसे निकालते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। ये निकली हमारी मोस्टर ट्रक कार जो कि है रिमोट कंट्रोल। तो फटाफट से इसे निकालते हैं। ये निकली इधर, ये उसका रिमोट, तो इसकी बैटरी और चार्जिंग केबल और आप लोगों को लगा के दिखा रहे हैं हम। ये बैटरी, उसकी रिमोट में बैटरी लगाते हैं और आप लोगों को चला के दिखाते हैं। अभी ये इसकी बैटरी लग गई। ये भी अगर ये आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस। ये देखो कितना मस्त तरीके से इसका साकर काम कर रहा है। ये इसका रिमोट अभी आप लोगों को चला के दिखा रहे हैं। ये देखो ठोक दिया उसको।